बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। फ्रेंड्स, आज मैं आपको बहुत ही खूबसूरत और बहुत ही प्यारे क्रॉस स्टिच की वीडियो लाई हूँ, जो कि क्रॉस स्टिच में आपको हमारे आइडियाज़ मिलेंगे। जैसे कि ये आप देख सकते हैं कितने प्यारे आइडियाज़ हैं। फ्रेंड्स, अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आए तो हमारी वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, ताकि आपको हमारा हर आने वाला न्यू नोटिफिकेशन हमेशा और हमेशा मिलता रहे इंशाल्लाह। फ्रेंड्स, ये देखिए क्रॉस स्टिच के वो बने हुए हैं, क्रॉस स्टिच के आइटम्स बने हुए हैं, हाउस बना हुआ है, ट्री बना हुआ है, जो कि बहुत खूबसूरत लग रहा है। फ्रेंड्स, अगर आपको हमारी वीडियो पसंद है तो हमारी वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, ताकि आपको हमारा हर आने वाला न्यू नोटिफिकेशन ईजिली मिलता रहे इंशाल्लाह। And friends, you will see my video. These are very beautiful and latest adorable ideas for you. I hope you will like my video. I hope you will see my video. You will comment my channel. Then now our channel provide very beautiful and latest adorable ideas for you. I hope आपको my video हमेशा पसंद आती होगी. My video is very beautiful and latest adorable ideas for you. हम लोग आपकी हेल्प करते हैं ताकि आपको हेल्प हो सके। जो कि देखें कितना प्यारा हाउस बना हुआ है, हार्ट शेप में क्रॉस स्टिच फ्लावर हार्ट क्रॉस स्टिच में बनाया हुआ है, जो कि भाई ये बहुत ईजी होता है। आप एक कपड़ा लें, उसके ऊपर एक धागा लें और ये क्रॉस स्टिच से बनाने लग जाए, जो कि हसीन और ख़ूबसूरत तरीके से हर चीज़ बन सकती है इसमें। फ्रेंड्स, I hope you will like my video. I hope you will see my video. Then visit our channel. Now our channel provide very beautiful and latest adorable ideas for you. Friends, देखिए रोज कितना प्यारा लग रहा है, फ्लावर कितना प्यारा लग रहा है, बर्ड बना हुआ है जो कि ट्री के शेप मतलब बहुत प्यारा। ये सनफ्लावर। फ्रेंड्स, हम ऐसी तरह आपकी वीडियो लाते हैं क्रॉस स्टिच की, ताकि आपको हेल्प मिल सके इंशाल्लाह। एंड फ्रेंड्स, ये जैसे आप देख सकते हैं कितना प्यारा लग रहा है। एंड फ्रेंड्स, ये बहुत प्यारा लग रहा है। फ्रेंड्स, एक्चुअली होता है हम आपके कौन सी वीडियो लाएंगे। एंड फ्रेंड्स, ये देखें कितना प्यारा लग रहा है। फ्रेंड्स, हम लोग एंड ये देखें आउल बना हुआ है, जो कि बहुत प्यारा लग रहा था, क्यूट। एंड फ्रेंड्स, ये हाउस बना हुआ है। एंड फ्रेंड्स, नेक्स्ट वीडियो थैंक्स फॉर वॉचिंग माय वीडियो। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो तक के लिए अल्लाह हाफिज़ फ्रेंड्स, बाय बाय।